बैक टू न्यू वीडियो सर। आज अपन जा रहे हैं अपनी बाइक सर्विसिंग के लिए। तो बहुत 4-5-6 महीने हो गए अपन बाइक सर्विसिंग नहीं की थी। अरे अपना दोस्त चल रहा है निकित, अपन जा रहे हैं अभी सर्विसिंग के लिए, निकलते हैं। गाड़ी लग गई सर्विसिंग को। राउंड मारने के लिए बोल रहा है। तो है ना एक सब्जी वाला, उसका गाड़ी देना। ये क्या गाड़ी है पूरा अपनी गाड़ी हो चुकी है, अपनी गाड़ी देख सकते हैं अपन इधर। गाड़ी अपनी पूरी रेडी हो चुकी है, पर बारिश ने पूरी मूड खराब कर डाला। अभी अपन रावेत में, बारिश बंद होने के बाद चलते घर पे, बहुत भूख लगेली। मिलते हैं अपन घर पे अभी। अब कभी हम मुश्कों में बरसे गए, अब कभी ऐसे तुमको